यार मैं हूँ चंपू राइडर। अरे यहाँ पर ये भैंस की मूर्ति किसने बना दी? मैं तो कल यहाँ पर एक बॉडी बिल्डर की मूर्ति बनाकर गया था। मुझे तो लगता है ये पक्का उस राजू के बच्चे का काम होगा। चलो यार कोई बात नहीं, आज हम यहाँ पर अपने सुपर बॉडी बिल्डर की मूर्ति बना देते हैं, जिसे देखकर बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। यार आपको कौन सा बॉडी बिल्डर की मूर्ति पसंद है मुझे कमेंट में जरूर बताना। अब जल्दी जल्दी से इसके कान बना लेता हूँ, फिर इसकी दाढ़ी बना लेता हूँ, फिर इसका सिर बना लेता हूँ। अब इसके लोहे जैसी बॉडी बना देता हूँ। अब इसके लोहे जैसे हाथ बना देता हूँ। अब इसकी घिसाई कर देता हूँ। तो कैसी लगी मूर्ति कमेंट में ज़रूर बताना और लाइक से ज़रूर कर देना।